तो अब्दुलरहमान बिन ताला रहा हदीस बयान करते हैं नबी करीम ने फरमाया शैफ़न शैतान ने कहा था लन अल्लाह करीम उस शैतान पे लानत फरमाए शैतान कहता है अल्लाह आलमीन को मुखातिब हो के कहता है माल मेरे हमले से महफूज नहीं रहेगा ही बिहिन नाब माल पर सुबह शाम हमला करूंगा और तीन किस्म के तरीकों से हमला करूंगा साहब माल इन तीन हमलों में से किसी एक में जरूर फंस जाएगा लेकिन याद रखिए, जब शैतान ने अल्लाह रब्बुल आलमीन को चैलेंज किया था तो अल्लाह रब्बुल आलमीन ने फरमाया था इन्ना इबादी लई सल अलैहिम सुल्तान जो मेरे बंदे होंगे तेरा उन पे बस नहीं चलेगा अब सोचना ये है कि हमारा झुकाव किस तरफ है हमारा झुकाव किस तरफ है तीन हमले सुनिए शैतान कहता है अखदी ही मिन गईरी हिली ही साहिब माल माल कमाएगा लेकिन ऐसे ज़राए से कमाएगा जो हलाल नहीं होंगे वह इन ही मिन गैरी हकी ही माल वहां पे खर्च करेगा जहाँ पे उस माल को खर्च करने का हक ही नहीं है और शैतान का तीसरा हमला ये है वाह ही फाम हक ही मैं साहिब माल के लिए इस माल को इतना महबूब बना दूंगा कि इसको इसका हक ही भूल जाएगा कि माल खर्च कहां पर